जारी किया। वहीं अधिकांश जिलों में गरज चमक के साथ बारिश होने की भी संभावना है। डिंडौरी, छतरपुर, निवाड़ी और भिंड जिले में अति भारी बारिश और गरज चमक की संभावना का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। रीवा, शहडोल, जबलपुर, सागर और ग्वालियर में संभाग के कई जिलों में गरज चमक की संभावना का येलो अलर्ट जारी किया गया। मौसम विभाग का कहना है कि प्रदेश में कुछ सिस्टम फिर से सक्रिय हुए हैं, जिसके चलते एक बार फिर बारिश की संभावना बन रही है। ट्रफ लाइन है जो कि फिरोजपुर, अंबाला, बरेली, गोरखपुर, गया, धनबाद होती बे ऑफ बंगाल तक जा रही है। दूसरा एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो यूपी के ऊपर है, नॉर्थ वेस्ट यूपी के ऊपर। एक तीसरा एक साइक्लोनिक है जो साउथ यूपी के ऊपर है, जिस वजह से अभी भी प्रदेश में जो है कहीं कहीं पे ऐसी हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना है।